वेलकम बैक टू माय चैनल ओम रोड आंसर। तो पोस्ट कोड 962 जो कि सेक्रेटरी क्लर्क का एग्ज़ाम हुआ था उसका कल रिज़ल्ट आ गया था। तो अब जो है उसका टाइपिंग शेड्यूल आ चुका है डेट वाइज। तो आप अपने रोल नंबर के हिसाब से अपनी डेट देख सकते हैं कि कौन सी डेट पे आपका टाइपिंग टेस्ट होगा हमीरपुर के प्रीमाइसेस में। तो ये आपके सामने, आप इसको पॉज करके अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं और मैं इसकी आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो जैसा कि आपको पता ही है कि टाइपिंग टेस्ट 1/11 यानी 1 नवंबर से शुरू होगा और ये आपके सामने है। फिर ये फाइनल जो होगा इसका 5 तारीख तक चलता रहेगा ये टाइपिंग टेस्ट। जितने भी क्वालिफाइड 900 कुछ बच्चे थे उनके लिए टाइपिंग डेट्स अलॉट कर दी गई हैं, आप इसको चेक कर सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे। प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू।